अभी हम एक सीपीयू को अपग्रेड करेंगे। इसके अंदर बोर्ड, रैम, प्रोसेसर चेंज करेंगे। इसके अंदर जो फ़िलहाल अभी लगा हुआ है DDR2 का बोर्ड लगा हुआ है, कोर टू 2 का प्रोसेसर है, तो इसको हम अपग्रेड करने वाले हैं जेब्रोनिक के S61 मदरबोर्ड के साथ, जो कि आप यूज़ करेंगे अभी i5 सेकेंड जनरेशन और 8 GB DDR3 की रैम। तो चलिए इसको इंस्टॉल करते हैं। पहले प्रोसेसर लगाते हैं। प्रोसेसर, फैन, रैम लगा के रेडी हो गया। अब उसमें हम असेंबल कर देते हैं।